यार यार बड़ी बात है, कसम से खुदा की। हम हाईवे पे जाते हैं ना, 120 में हमारी गाड़ी यूँ करने लग जाती है। मेरे पास भी करोला है। ये चेक करने की चीज़ थी स्पीड। ये रास्ता दिया अकबर। तो हेलो गाइस, आज हम आए हैं और वो यहाँ पे गाड़ी 18,000 का मिलेगा, 10,000 का मिलेगा। अल्लाह रो गेट भी चेंज करवा दिए। वो तो कह रहा हूँ निकल जाओ डेंट।